يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ پاک کا ارشاد ہے، یا ایوہ الذین آمنوا، اے ایمان والوں، ادخلوا فی السلم کافا، داخل ہو جاؤ دین اسلام میں پورے پورے طور پر، پورے دین اسلام میں داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے نقش قدم پہ نہ چلو، اس کی پیروی نہ کرو، اس کے پیچھے نہ چلو. انہ لکم عدو مبین، کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. یہاں دو باتیں ہیں، ایک تو اللہ تبارک و تعالی شیطان کے بارے میں بتاتے ہیں، تم اس کے طریقے پہ نہ چلو، وہ جس راستے پہ بلائے اس راستے پہ نہ چلو، وہ جو باتیں سکھائے ان باتوں کو نہ مانو، ان پر عمل نہ کرو، اس لیے کہ وہ تمہارا دشمن ہے اور کھلا ہوا دشمن ہے. اس کی دشمنی کھلم کھلا ہے. تو ایک تو اللہ شیطان کے بارے میں یہ فرماتے ہیں، اور دوسری طرف فرماتے ہیں اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا دوست ہے. انما ولیکم اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول تمہارے دوست ہیں. تو یہ بات بھی قرآن میں کہی گئی ہے. تو انسان کو چاہیے کہ وہ خود سوچے کہ کس سے دوستی کرے، کس سے دشمنی کرے. تو شیطان کن راستوں سے انسان کو بہکاتا ہے، کن راستوں سے انسان کو صحیح راستے سے ہٹاتا ہے، اس کے بارے میں کچھ باتیں سلسلہ وار کہی جا رہی تھی. انہی میں سے پیٹ اور پیٹ سے لگی ہوئی چیزیں، اس سلسلے میں عزت و عصمت کی حفاظت کے بارے میں گزشتہ دو دنوں سے کچھ باتیں کہی جا رہی تھی. اللہ کرے کہ وہ آپ کو صاف سنائی دی ہوں، سمجھ میں آئی ہوں، ورنہ پھر اس کی جو آڈیو ریکارڈنگ ہے وہ منگا لیں اور اس کو سن لیں. ہم تو اپنی کوشش کرتے ہیں، باقی نیٹورک پرابلم یا دوسری کوئی ٹیکنیکل خرابی ہو تو ہم کیا کریں. آپ حضرات بھی اللہ پاک سے دعا کریں، ہمیں بھی فکر رہتی ہے کہ آپ حضرات وقت نکال کے بیٹھتے ہیں اور پورے اہتمام کے ساتھ اور پورے شوق کے ساتھ بیٹھتے ہیں. اللہ آپ کے آنے کو، بیٹھنے کو، سننے کو اور آپ کے ارادوں کو قبول فرمائے. ہماری دلی خواہش رہتی ہے، دلی دعا رہتی ہے، باقی کیا کریں ہم. اللہ کرے کہ جو باتیں سنی گئی ہیں اور آئندہ جو سنی جائیں گی ان پر سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی رضا نصیب فرمائے اور اپنے مقبول و محبوب بندوں میں شامل فرمائے. تو پیٹ کے قریب ہاتھ بھی ہے، پیر بھی ہے، ان کی حفاظت بھی ہونی چاہیے. دیکھو ان دونوں کا ایک جوڑ ہے،
इंसान जब किसी चीज़ की तरफ चलता है, उसके पैर उठते हैं, तो फिर आगे उसका हाथ भी हरकत में आता है। किसी को मारना है बोले तो चलता है इंसान, फिर हाथ से मारता है या हथियार उठाता है, तो पैर हरकत में आते हैं तो हाथ भी हरकत में आ जाते हैं। और अक्सर काम चूंकि इंसान हाथ से करता है, इसलिए कुरान पाक में जगह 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 ये तुम्हारे हाथों की कमाई है जो तुम्हारे हाथ करते हैं, मिमा मिलत अईदीकुम, इस तरीके के अल्फाज आते हैं। तो ज़्यादा काम इंसान हाथ के ज़रिए से ही करता है, लेकिन करने के लिए इंसान चलता है तो पैर, अब मस्जिद की तरफ जाना है पैर चलते हैं, तो पैर हरकत में आते हैं तो फिर दूसरे आज़ा भी हरकत में आ जाते हैं। इसी तरीके से अगर गैर गलत जगह जाता है इंसान, उसका इरादा करता है, तो भी ऐसा ही होता है। तो और हाथ और पैर का भी कनेक्शन है, जैसे कान का और आंख का कनेक्शन है। कान में अगर कोई आवाज़ पड़ती है तो फिर उस आवाज़ वाले को, जिसकी भी वो आवाज़ है, वाले या वाली जो भी हो, उसको देखने की इंसान के अंदर एक फितरी तौर से ख्वाहिश होती है। अब देखो, एक अच्छी मिसाल देता हूँ मैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जी अल्लाह से हम कलामी की, बातचीत की, और उधर से बातें अल्लाह की सुनी, तो अब ख्वाहिश ये किया, रब्बी अरिनी अंजुर इलैक, अल्लाह मुझे आपका दीदार और आपका जलवा दिखा दीजिए, ये ख्वाहिश हुई। अल्लाह ने फरमाया लन तरानी, नहीं हो सकता ये। फिर वो वाकया पूरा है, तो आवाज़ कान में पड़ी तो फिर देखने की ख्वाहिश हुई। इनका आपस में ताल्लुक है, तो ये एक निज़ाम है। तो इसलिए हमें चाहिए कि एक दूसरे के जो कनेक्शंस हैं, अच्छे कामों में हो तो उनको जोड़े, और गैर गलत कामों में है तो उनको तोड़े। तो ये है असल चीज़। तो कनेक्शन कहाँ जोड़ना कहाँ तोड़ना, इस सिलसिले में हमको फिक्रमंद रहना चाहिए। इसके लिए एक उसूली बात मैं बताता हूँ। देखो, एक इंसान किसी रास्ते पर जाए तो उसके लिए दो रोशनियों की ज़रूरत है, एक बाहर की रोशनी, एक अंदर की रोशनी, एक अपनी रोशनी, एक दूसरी रोशनी। वो क्या है, अब घर से बाहर जाना है तो एक तो अपनी आँख अच्छी हो, आँखों में रोशनी हो, एक इसी तरीके से बाहर अंधेरा ना हो, उजाला हो। अब इन दो में एक में अगर फ़र्क पड़ता है, देखो बाहर खूब रोशनी है लेकिन आँखों में रोशनी नहीं है, तो इंसान घर के बाहर कदम रखते ही लुढ़कना शुरू हो जाता है, गिरना शुरू हो जाता है। क्यों? इसलिए कि आँख की रोशनी तो है लेकिन बाहर की रोशनी नहीं, उसे मालूम नहीं हो रहा, या बाहर रोशनी है लेकिन आँखों में रोशनी नहीं है, नाबीना है तो भी लुढ़कता है। तो आँखों में रोशनी ये भी ज़रूरी है, बाहर की रोशनी ये भी ज़रूरी है। ये बात समझ में आ गई? तो आँखें भी अच्छी हैं और बाहर भी रोशनी है तो इंसान सीधा चलेगा, परेशान नहीं होगा। वरना आँखों में रोशनी है, बाहर रोशनी नहीं, लाइट नहीं है, उजाला नहीं है जी, या बाहर रोशनी है लेकिन आँखों में रोशनी नहीं, नाबीना है, ब्लाइंड है, देख नहीं सकता है, तो भी परेशान होगा।
ऐसे ही इंसान के लिए एक बाहर की रोशनी ज़रूरी है सही रास्ते पर, हिदायत के रास्ते पर, नेकी के रास्ते पर चलने के लिए। एक अंदर की रोशनी, वो क्या है? बाहर की रोशनी कुरान है और अंदर की रोशनी इंसान का दिल है। तो दिल में नूर हो और कुरान खुद नूर है, तो ये दोनों चीज़ें इंसान के पास हो तो इंसान जो है सही रास्ते पे चलता है। अब कुरान तो है नूर और रोशनी, लेकिन दिल में नूर नहीं है, हिदायत का नूर नहीं है, उसको कबूल करने की सलाहियत और तौफीक नहीं है। या फिर यह है कि इंसान चाहता है लेकिन उसे कुरान की रहबरी नहीं हासिल हुई जी, तो भी इंसान सही रास्ते पर नहीं पहुंच सकता, नहीं चल सकता। तो ये दोनों का जोड़ है। तो इसलिए आज इरादा यह हुआ कि एक दुआ है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज के लिए निकलते तो ये दुआ पढ़ा करते थे। इसमें अल्लाह तबारक व तआला से हर चीज़ का नूर मांगा गया है। तो इंसान अंदर से भी इरादा करे और अल्लाह तबारक व तआला से तौफीक भी मांगे। ये दुआ जो है व्हाट्सएप में भेजी गई है, मुख्तलिफ ग्रुप्स में होंगी, मंगा लीजिए। उसमें अरबी भी है, उर्दू भी है, अंग्रेज़ी भी है, इंग्लिश भी है। अल्फाज रिवायतों में, हदीसों में मुख्तलिफ हैं, कहीं तरतीब आगे है, कहीं कुछ पीछे है, उससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। असल में माना ही है तो इसका ज़रा ख्याल रख लें। कहीं किसी रिवायत में कान पहले है, ज़ुबान बाद में है, किसी में ज़ुबान पहले है, कान बाद में है, कोई मसला नहीं है। इसमें सब उलझने की ज़रूरत नहीं है। तो दुआ यह है, अल्लाहुम्मा जाल फी कल्बी नूरा, अल्लाह मेरे दिल में नूर पैदा फरमा। वफ़ी बसरी नूरा, मेरी निगाहों में नूर पैदा फरमा। वफ़ी समई नूरा, मेरे कानों में नूर पैदा फरमा। वफ़ी लिसानी नूरा, अल्लाह मेरी ज़ुबान में नूर पैदा फरमा। वफ़ी असबी नूरा, अल्लाह मेरे पट्टों में नूर पैदा फरमा। वफ़ी लहमी नूरा, मेरे गोश्त में नूर पैदा फरमा। वफ़ी दमी नूरा, अल्लाह मेरे खून में नूर पैदा फरमा। वफ़ी शारी नूरा, अल्लाह मेरे बालों में नूर पैदा फरमा। वफ़ी बशरी नूरा, अल्लाह मेरी खाल में, मेरे चमड़े में, मेरी स्किन में नूर पैदा फरमा। वो अयमीनी नूरा, मेरी दाईं तरफ राइट हैंड साइड नूर पैदा फरमा। वो अनशिमाली नूरा, मेरी बाईं तरफ लेफ्ट हैंड तरफ। वो खल्फी नूरा, मेरे ऊपर नूर पैदा फरमा। वो तहती नूरा, मेरे नीचे नूर पैदा फरमा। वजाली नूरा, अल्लाह मेरे लिए नूर पैदा फरमा। वजाल फी नफसी नूरा, मेरे नफ्स में नूर पैदा फरमा। वाज़िम ली नूरा, मुझे नूर का बड़ा हिस्सा अता फरमा। वजालनी नूरा, अल्लाह मुझे खुद सरापा नूर बना दे। अल्लाहुम्मा आतिनी नूरा, अल्लाह मुझे नूर अता फरमा। वाज़िम ली नूरा, नूर का बड़ा हिस्सा अता फरमा। इस तरीके से रिवायतों में मुख्तलिफ अल्फाज हैं। तो देखो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर के बालों से, अल्लाह बाल में नूर पैदा फरमा, खाल में नूर पैदा फरमा, ज़ुबान में नूर पैदा फरमा, कान में नूर पैदा फरमा, आँख में नूर पैदा फरमा, गोश्त में नूर पैदा फरमा, हड्डी में नूर पैदा फरमा,
अल्लाह चमड़े में, खाल में, और अल्लाह दाईं तरफ, बाईं तरफ, आगे पीछे, ऊपर नीचे, अल्लाह मुझे सरापा नूर बना दे। कितने प्यारे अल्फाज हैं। अब इस तरीके से अल्लाह पाक से इंसान दुआ मांगे और इंसान को अल्लाह की तरफ से ऐसी रोशनी मिले और हिफाजत मिले, तो इंशाअल्लाह इंसान हिदायत के सीधे रास्ते पर चलता रहेगा। तो इसका मकसद यही है, गुनाह जुल्मत है, अंधेरा है, दुनिया में अंधेरा फैला हुआ है, तो अल्लाह से रोशनी मांगकर, नेकी की रोशनी मांगकर, दिल की सफाई, निगाहों की पाकीज़गी, जज्बात की दुरुस्तगी, ये सब चीज़ें अल्लाह तबारक व तआला से मांगे और दुआ करते हुए ख़ुद भी कोशिश करते हुए आगे बढ़ते जाएं। तो इसलिए हाथ की हिफाजत, पैर की हिफाजत। एक हदीस में फरमाया गया, अल-मुस्लिमु मन सलिम अल-मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदीही। कामिल मुसलमान वो जिससे दूसरे मुसलमान उसकी ज़ुबान से, उसके हाथ से महफूज रहें, सलामती पाए। तो हमारी ज़ुबान से हो, हमारे हाथ से हो, किसी को तकलीफ़ ना हो, जुल्म की शक्ल में हो, उनके हुकूक़ को दबाने की शक्ल में हो, उनकी वरासत के न देने की शक्ल में हो, रिश्वत की शक्ल में हो, सूद की शक्ल में हो, नाजायज़ पैसों की शक्ल में हो, जो भी सूरत है उसकी, इन सब से अपने आप को बचाना। वैसे ही हाथों से अपनी तबीयत को ख़राब कर लेना, अपनी जवानी को तबाह कर लेना, ये भी बहुत बड़ी बहुत बुरी बात है। इंसान इससे अपनी दुनिया और आखिरत दोनों तबाह करता है, अपनी जवानी और अपनी सेहत को तबाह करता है, बर्बाद करता है। इस तरीक़े से हाथ की हिफाजत हो, पैर की हिफाजत हो, गैर गलत जगह पर पैर ना जाएं, पैरों से किसी पर हमारी तरफ से जुल्म ज़्यादती ना हो, हम गधे की तरह किसी को लात ना मार रहे हों, जालिमों की तरह किसी को रौंद ना रहे हों। आज जुल्म दुनिया में बढ़ गया है, हर तरफ जुल्म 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 ही नज़र आ रहा है। अल्लाह हमें ऐसों से बचाए। इसी तरीक़े से पेट की हिफाजत होनी चाहिए। आज बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत है। एक रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हलाल बय्यिनुन वल हराम बय्यिनुन। हलाल भी साफ तौर से मालूम है, हराम भी मालूम है, ये चीज़ हलाल है, वो ये चीज़ हराम है। मिसाल के तौर पर बकरी का गोश्त हलाल है, खिंजीर का गोश्त हराम है, शहद हलाल है, खून हराम है, मिसाल के तौर पर। तो ये है, हलाल भी साफ तौर से मालूम है, हराम भी साफ तौर से मालूम। वो बैना हुआ मुश्तबिहात, इन दो के दरमियान में कुछ शुबे की चीज़ें हैं, है कि नहीं की कहते नहीं वैसा, ये हलाल है कि नहीं की, जायज़ है कि नहीं की, तो शक शुबा है उसमें। उसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मिसाल दे के समझा रहे हैं, अला इन्ना लिकुल्लि मलिकिन हिमा व हिमल्लाहि महारिमुहु मन हाला हौलल हिमा युशिकु अन यक़ा फीही। हर बादशाह की एक शाही चराहगाह होती है, यानी बादशाहों के जानवर चरने की जगह एक होती है, जहाँ बादशाह के जानवर चरते हैं, वहाँ दूसरों के जानवर चराने की इजाज़त नहीं है। तो शाही चरागाह कहते हैं उसको, हिमा। तो फरमाया,
अल्लाह की शाही चरागाह क्या है? उसकी हराम करदा चीज़ें, अल्लाह की तरफ से मना करदा चीज़ें। अब आगे फरमाया, जो बेचारे गांव देहात के लोग हों, दूसरे लोग हों, वो अपने जानवरों को चराने ले जाते हैं, तो उनके जानवर जो है पहले बाहर बाहर दूर दूर चरते हैं, फिर धीरे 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 चरते चरते वो शाही चराहगा जो है, बादशाहों के जानवरों के चरने की जगह जो होती है उसमें दाखिल हो जाते हैं। उन बेचारों को पता नहीं चलता, फिर जानवर पकड़े जाते हैं, फिर जानवर वाले को तलाश किया जाता है, फिर उसे सजा दी जाती है, ये सब होता है। तो वैसे ही फरमाया, ये क्यों हुआ? इसलिए कि उसके जानवर जो है बादशाह के जो चरागाह थी उसके करीब चरने लगे, तो चरते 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 ये गैर महसूस तरीके पर अंदर दाखिल हो गए, अननोनली, मालूम नहीं हुआ, पता नहीं चला। तो वैसे ही फरमाया, देखो अल्लाह की हराम करदा जो चीज़ें हैं, अल्लाह की तरफ से जो चीज़ें हराम हैं, उसके करीब शुबे वाली चीज़ें हैं। तो जो इंसान शुबे की चीज़ों की तरफ, जिसमें शक शुबा है, उसकी तरफ जाएगा तो धीरे धीरे से आहिस्ता से वो हराम में पड़ जाएगा। तो इसलिए खाने पीने के लाइन की चीज़ें हों और स्कीम्स हों जी, और आजकल बिजनेस की नई नई शक्लें हैं, नए नए नाम हैं, इन सब से अपने आप को बचाना ज़रूरी है। मालूम ही नहीं होता, इंसान हराम में चले जाता है, बाद में पता चलता है कि एक ज़माने से हराम खा लग रहे करके। चीज़ें भी ऐसी ही हैं आजकल जो है, इसीलिए मैं बहुत खैरखाही के जज्बे से कहता हूँ, बाहर की चीज़ों, मार्केट की चीज़ों, रोडों में, गलियों में, ऐसी वैसी दुकानों में जो चीज़ें मिलती हैं उनसे बचो, अपने आप की हिफाजत करो, घर की चीज़ें खाओ, घर में पका कर खाओ। बाहर की चीज़ों में बहुत सारी खराबियां हैं, बहुत सारी खराबियां हैं। अब वो बोलना शुरू करें तो वो एक लंबी फहरिस्त है। इसलिए बार बार जाकर होटलों में खाना, बाजार की चीज़ें खाना, अल अक्लु फिस सूक दनातुन फरमाया गया है, बाजार में खाना कमीनेपन की निशानी है, शरीफ लोग ऐसा नहीं करते। आजकल एक फैशन हो गया, हम लोग मलेशिया वगैरह में देखते, अल्लाह अकबर, भरमार होटलों की, और वहाँ अक्सर जो है तमिलनाडु वाले होटल रखे हैं, मलेशिया वाले அதிகமான மக்கள் தமிழ்நாடு மக்கள் தான் ஹோட்டல் வச்சுருக்கிறாங்க. ஒரு ஒருத்தர் 4, 5, 10, 12 ரெஸ்டாரண்ட் வச்சுருக்கிறார். அதே வாழ்க்கை, இந்த பரோட்டா, அந்த பரோட்டா, சேலம் பரோட்டா, இது அது, அதே போட்டுட்டு அதே சாப்பிட்டுக்கிட்டு. தோ ஹோட்டலே ரெஸ்டாரண்ட்ஸ் யாதா ஹே, அப் உதர் மரத் பி கமானே ஜாத்தா, இதர் ஜோரு பி கமானே ஜாத்தி, शाम को दोनों भी आते हैं, बाहर जाको खाते, उधर जाको खड़को खा लखी, उधर जाको ये खड़को पी लखी, ये कर ला कर ही जिंदगी ऐसी हो जाती है। ये चीज़ें हमारे इलाके में भी आ रही हैं, क्या देखे तो भी फट कर को बाहर से मंगा लेना, ऑर्डर दे लेना। बाहर की चीज़ों से बहुत अपने आप को बचाने की ज़रूरत है। आज बहुत आसानी के साथ बोलते ही उन्हें टमाटो की, जोमेटो की, कौन की, सूजी की, कि सुमी की, आगे की नामा ही वो पीड़े नामा भी मालूम होती, फौरन लाख दे डालता हजरत, मिनटों में लाख देता हजरत, बराबर ही चुने कहाँ से लाता, क्या लाता, प्रोडक्ट क्या है, कंटेंट्स क्या है, इसका सब ज़रा ख्याल रखो, कैसा क्या चीज़ें मिलाते हैं, कैसा पकाते हैं। झाड़ू में तवे को झाड़ता देखें क्या कभी भी, उन्हें अंदर आटा कैसा कहलाता है, हाथ से कहलाता है कि लात से कहलाता है, कि अंदर का हाल देखेगा तो उतना
पकवान की जगह कैसी रहती हैं बाहर होटलों में से भी, एक तो ये उसमें क्या चीज़ें मिलाई जा रही हैं। फिर आज नवे नवे ये पिज़्ज़ा वो पिज़्ज़ा, पिज़्ज़ा कॉर्नर, पिज़्ज़ा हट, पिज़्ज़ा, और इस तरीके से कई चीज़ें हैं। मैं मिसाल के वास्ते बोलता हूँ, पूछ लग रहा हूँ हजरत ये क्या वो क्या ये, आप लोग जानकारी करो इस सिलसिले में, मालूम करो। पहली बात जो है बाहर का ख्याल और जहन से निकाल दो, बाहर जाना बाहर खाना करके, घरों में खाओ, बाहर की चीज़ों में नज़र लगती है, समझ रहे, उसका असर होता है तबीयतों पर, पकाने वालों का, व्यापार करने वालों का। कई जगह तो बाकायदा तहकीक के साथ देखने वाले देखकर बताए हैं कि गाय का मूत जो है चीज़ों पे छिड़का जाता है, छिनका जाता है, बाकायदा देखकर। ये क्या भी ऐसी चीज़ नहीं है, जैसे हमारे पास जमजम की ये एक हैसियत है, हम उसको तबर्रुक समझते हैं, वैसे बाज़ कौम के लोगों के नज़दीक गाय का पेशाब और मूत की वैसी हैसियत है, वो उन्हों समझते हैं तबर्रुक उसे, तो इसलिए सुबह सवेरे वो उठाकर मिठाइयों में छिड़कना, इसमें छिड़कना, समझ रहे हैं। अब जिस चीज़ में मूत पड़ा हुआ हो, अब आप खुद अंदाज़ा करो क्या। तो इसलिए सूदखोरों के हाथों की चीज़ें, समझ रहे हैं। अब आई किस्म किस्म के जूसाम भी, आइसाम भी, ये भी वो भी, पूरे सूदखोरों के हाथों की बनी हुई चीज़ें। अब आप इधर नमाज भी पढ़ें, रोज़ा भी रखें, कुरान भी पढ़ें, जिक्र भी करें, ये सब चीज़ें भी कर रहे हैं, और उधर की चीज़ें बाहर की चीज़ें भी लेकर खा रहे हैं, समझ रहे हैं। तो इसलिए बस्तियों के लिहाज से और बाहर के लिहाज से, सफ़र में हो हज़र में हो, हर जगह इंसान एहतियात करे, एहतियात बरते, इसका सब ख्याल रखे। तो इसलिए पेट की हिफाजत ज़रूरी है। वैसे कमाई भी जो है हलाल की होनी चाहिए, जो माल आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, और माल जा रहा है तो वो कहाँ जा रहा है, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से इन दोनों चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। हरचे आयत दर घसीट, आम बाशे दिया कवीट कर को बोलते, कहाँ से आए तो आंधे हजरत बात देखेंगे उस भी, ऐसा नहीं होना चाहिए, इसका बहुत ख्याल रखना चाहिए। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के एक शागिर्द, बड़े ज़बरदस्त शागिर्द, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह, मोहम्मद इब्ने हसन अश्शैबानी, बड़े ज़बरदस्त शागिर्द, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ने उनसे बड़ी खिदमतें ली, बहुत सी किताबें लिखी, बड़ी बड़ी किताबें लिखी। उनसे कोई पूछ दिए, क्या हजरत आप तख्वे के बारे में कोई किताब लिखे क्या करो, वो बोले हाउ लिखा ना मैं ऐसा करूँ। कहाँ है हजरत पूरे मसलों के बारे में इतना किताबें लिखे हैं ऐसा करो, तो बोले हजरत देखो मैं जो मसलों की किताबें लिखा हूँ उसमें जो व्यापार के मसले हैं ये पूरे मसले तख्वे के मसले छे। इसमें जो शख्स मोहतात रहेगा, जो शख्स इसका पूरा लिहाज रखेगा, वही हकीकी माने में मुत्तकी है, तकवे वाला है। तो मैं कितने मसले तकवे के बारे में लिखा हूँ ऐसा बोले कहते हो। तो इसलिए हलाल हराम में मोहतात रहना, पाबंद रहना, परहेज करना तकवे के लिए बहुत ज़रूरी है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाते हैं, या अय्युहर रुसुल कुलू मिन अत्तय्यिबाति वअमलू सालिहा, ऐ मेरे रसूलों पाकीज़ा चीज़ें खाओ और नेक अमल करो। तो उलमाए किराम फरमाते हैं इन दोनों में जोड़ है, इंसान हलाल खाएगा तो नेक अमल की उसे तौफीक होगी, जी दोनों में जोड़ है ये। तो इसलिए इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह ने जो बात कही वो मामूली नहीं है, बहुत बड़ी बात है। और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह कैसे इमाम थे, अल्लाह अकबर, रात रात जागते वो मसले तलाश करते, मसले लिखते, किताबें लिखते,
लोगों ने उनको देखा, वो बाजू प्याले में पानी रखे हुए रहते हैं और जब उनको नींद आती है तो पानी उठा उठा कर आँखों में मल मल कर अपनी नींद को दूर करते हैं और फिर मसले लिखते हैं, मसले पढ़ते हैं इस तरीके से। किसी ने उनसे पूछ लिया, हजरत आप इतनी तकलीफ उठा रहे ना हजरत, आपको नींद आ रही है आप फिर भी नींद को भगा कर दूर करके फिर लिखते हैं पढ़ते हैं ना हजरत, नींद आ गई तो आराम से सो जाओ ना हजरत, बाद में उठकर कर लो ना हजरत करके। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, अल्लाह पूरी उम्मत की तरफ से हजरत इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह को और इसी तरीके से उम्मत के तमाम उलमा को, सुलहा को, अतकिया को, शुहदा को, फुकाहा को, मुफस्सिरीन को, मुहद्दिसीन को जज़ाए खैर अता फरमाए। उनकी रातें कैसी गुजरती थी ज़रा सुनो उनका जवाब क्या था। जब उनसे लोगों ने कहा कि हज़रत आप रात में आराम से सो जाएं और सुबह में आप मसले लिख लें हज़रत, तो एक ही एक जवाब दिया कि लोग तो इस उम्मीद पे सोते हैं कि मोहम्मद जाग रहा है, अगर मोहम्मद भी सो जाए तो लोग कहाँ जाएंगे। यानी लोग इस उम्मीद पे जाग सो रहे हैं कि अगर कोई भी मसला पेश आ जाए तो हम मोहम्मद के पास जाएंगे और वो हमको मसला बता देगा, इस उम्मीद पे वो सो रहे हैं। फरमाया लोग तो इस उम्मीद पे सो रहे हैं कि मोहम्मद जाग रहा है, अगर मोहम्मद भी सो जाए तो फिर लोगों का क्या होगा, लोग कहाँ जाएंगे। ये जवाब उन्होंने दिया, एक कट्टर इस्लाम का दुश्मन, उसने जब ये जवाब सुना तो उसने कहा अल्लाह अकबर, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है ना, तो उसने कहा कि जब मोहम्मद असगर छोटे मोहम्मद का ये हाल है तो मोहम्मद अकबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल होगा, वो उम्मत के लिए कितना तड़पते होंगे, वो उम्मत के लिए किस तरीके से रातों को जागते होंगे। तो ये दुश्मन ने, मुस्तशरिक ने ये बात कही अल्लाह अकबर। तो मेरी माँ और बहनें सुनो, हमारे बड़ों ने ये सब कुर्बानियाँ देकर इस दीन को, दीन की तालीम को, शरीयत को, शरीयत के अहकाम को हम तक पहुँचाया है, इसलिए इसकी हिफाजत बहुत ज़रूरी है। तो पेट हो, पेट के करीब हाथ और पैर हों, और जी इज़्ज़त और इस्मत हो, इन सब की हिफाजत हम करने वाले बने। ये बहुत अहम चीज़ें हैं। और कल मैंने बताया था ये कि आज दुनिया में जो मेहनत हो रही है बातिल की मेहनत, वो यही कि इंसान को इंसान न रहने दिया जाए, इंसान को जानवर बना दिया जाए। देखो जानवर है, एक बैल है, वो समझता है क्या ये हलाल है वो हराम है करके, ये मेरे लिए जायज़ है वो नाजायज़ है करके। वो बाज़ार में जाता है, यहाँ टमाटर हैं उसमें मुँह डालता है, वहाँ दूसरी सब्ज़ी है उसको भी खाना शुरू करता है। वो ये नहीं देखता कि ये हलाल है वो हराम है, ये चीज़ इनकी है वो उनकी है। इसी तरीके से उसको ज़रूरत पेश आती है तो वो भरे मजमे में, भरे बाज़ार ही में अपनी ज़रूरत पूरी कर देता है, पेशाब पाखाना तो पेशाब कर देता है, पाखाना फेर देता है, उसे कोई भी ज़रा बराबर भी उसे इस सिलसिले में जो है तरद्दुद नहीं रहता है, कौन देख रहे हैं, कौन नहीं देखेंगे, कौन क्या करेंगे, कौन क्या बोलेंगे, समझ रहे हैं। इसी तरीके से उसकी शहवानी हालत भी होती है कि वो कोई फ़र्क नहीं समझता और किसी जगह का कोई फ़र्क उसके सामने नहीं रहता है। तो जो चाहे खाओ, जो चाहे करो, जहाँ चाहे अपनी ज़रूरत पूरी करो, और फिर पेशाब है, पाखाना है, जिस तरीके पर जानवर रहता है। आज इंसानों को भी जानवर बनाने की कोशिशें हो रही हैं, हलाल हराम की तमीज़ें हटा दी जाएं, जायज़ नाजायज़ रिश्ते ख़त्म कर दिए जाएं, और इंसान को बेहया बना दिया जाए, लिबास के मामले में हो, रहन सहन के मामले में हो, खाने पीने के मामले में हो, इज़्ज़त इफ़्फ़त के मामले में हो, इन सब चीज़ों को हटा दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए। यही मेहनत दुनिया भर में हो रही है।
और सुनो, अगर हम इन चीज़ों पर जमे रहे, मजबूती से रहे, तो हम एक बहुत बड़े चैलेंज का मुकाबला कर रहे हैं। अगरचे हमारी कोई हैसियत नहीं, ताकत नहीं नज़र आ रही है, लेकिन हम बहुत बड़े बातिल और दुश्मन के मुकाबले में जो है सीना सिपर दीवार की तरह जो है हम जुड़ी हुई दीवार की तरह हम सीना सिपर होकर खड़े हुए हैं, समझ जाओ। इससे बातिल को, दुश्मनों को बड़ी परेशानी होती है। इसलिए मेरी माँ और बहनें, हया से रहें, पर्दे से रहें। पर्दे के बारे में, बुरखे के बारे में कल कुछ चीज़ें बताई गई थी, खुद भी ऐसे ही रहें, अपनी बच्चियों को, अपने बच्चों को, अपनी औलाद को, अपने घर वालों को भी इसी पर जमाए रखें। अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك يا خفي يا لطفي أدركني بلطفك الخفي يا خفي يا لطفي أدركني بلطفك الخفي يا خفي يا لطفي أدركني بلطفك الخفي يا خفي يا لطفي أدركني. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا باقي أنت الباقي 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا لا حول ولا قوة إلا بالله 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك والله ذو فضل على المؤمنين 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 والله ذو فضل والله ذو فضل
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إنا لله وإنا إليه راجعون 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا والله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم والله ولي المؤمنين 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 والله ولي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ تبارک و تعالی اس کا ثواب ہمارے سلسلے کے اور دیگر سلسلوں کے مشائخ کو عطا فرمائے ان تمام حضرات کو اپنے قرب کا اعلیٰ درجہ نصیب فرمائے اور ہمیں ان کے فیوز و برکات سے مستفید فرمائے تھوڑی دیر کے لیے ہم مراقبہ کرتے ہیں پھر دعا ہوگی انشاءاللہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں میں متوجہ ہوں قلب کی طرف قلب متوجہ ہے ذات پاک کی طرف اللہ کی رحمت آ رہی ہے دل میں سما رہی ہے دل سے گناہوں کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے اور دل جذبہ شکر سے کہہ رہا ہے اللہ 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 لا اله الا الله سبحان ربي العلي الاعلى الوهاب دعا فرمائے اللهم لك الحمد لك الشكر يا ربي يا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه
انک انت الوهاب۔ پیارے اللہ، ہم ظاہر میں آپ کے بندے، حقیقت میں نہایت گندے۔ اللہ ہمارے دل کی گندگی کو دور فرما، اللہ ہمیں شرمندگی اور شرمندگی والے کاموں سے محفوظ فرما، برے دن سے، بری رات سے، بری بات سے، برے کام سے، برے انجام سے محفوظ فرما، اللہ سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ یا اللہ، یہ مغفرت کا اشرہ بھی ختم ہو رہا ہے، یا اللہ یا اللہ، ہماری مغفرت فرما دیجیے۔ اللہ اللہ، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دعا سکھائی، اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی، اللہ تیری مغفرت میرے گناہوں سے بڑی ہوئی، و رحمتک ارجع عندی من عملی، اے اللہ میرے عمل سے زیادہ مجھے تیری رحمت کی امید ہے۔ اللہ ہم بھی یہی کہتے ہیں، اے اللہ تیری رحمت، تیری مغفرت ہمارے گناہوں سے بڑی ہوئی ہے۔ اللہ یقیناً ہم بہت گنہ گار ہیں، بہت خطا کار، اللہ بڑے پاپی ہیں، اللہ بہت گناہ ہمارے نام اعمال میں ہیں اللہ، لیکن اے اللہ تیری مغفرت اس سے بھی بڑی ہوئی ہے۔ اللہ اے اللہ، رحم فرما دیجیے، کرم فرما دیجیے، معاف فرما دیجیے، سب کو معاف فرما دیجیے، سب کو معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ، آپ نے بہت معاف کیا ہے اللہ، پھر بھی معاف فرما دیجیے۔ اللہ اے اللہ، ہمیں اپنی خطاؤں کا بھی اعتراف ہے اللہ، اور آپ کی عطاؤں کا بھی اقرار ہے اللہ۔ آپ تو بہت نوازنے والے ہیں اللہ، بہت دینے والے ہیں اللہ، آپ کو مانگنا پسند ہے اللہ۔ ہم گنہ گار، خطا کار، سیاہ کار، ناہنچار، اے اللہ مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، بڑی عمر والے بھی ہیں، معذور بھی ہیں، بیمار بھی ہیں اللہ، ٹوٹے ہوئے دل والے بھی ہیں اللہ، آپ کے شہدائی بھی ہیں اللہ۔ اے اللہ، کسی کے تو اٹھے ہوئے ہاں پر ہاتھ آپ کو اچھے لگتے ہوں گے اللہ۔ اے اللہ اے اللہ، کسی کی تو آمین آپ کو پسند آتی ہوگی اللہ۔ رحم فرما دیجیے اللہ، کرم فرما دیجیے اللہ۔ اللہ آپ تو ٹوٹے ہوئے دلوں والوں کے ساتھ ہوتے ہیں اللہ۔ اے اللہ، رحم فرما دیجیے، کرم فرما دیجیے، فضل فرما دیجیے، سب کے حال پہ رحم فرما دیجیے، سب کی بخشش فرما دیجیے۔ اے اللہ، آئندہ اچھی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیے اللہ۔ اے اللہ، ہم چاہیں نہ چاہیں اللہ ہمیں پکڑ کر صحیح راستے میں چلا دیجیے اللہ۔ اے اللہ، نفس و شیطان کے بہکاوے سے بچا لیجیے اللہ، بری عادتوں سے بچائیے، بری صحبتوں سے بچائیے، اے اللہ برے ماحول سے بچائیے اللہ، برے دوستوں سے بچائیے اللہ۔ اے اللہ، ہمارے جوان بچے بچوں کی عزت و عصمتوں کی حفاظت فرمائیے اللہ۔ اے کریم آقا، اے اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی نیکیوں کو قبول فرمائیے اللہ۔ اے اللہ، تلاوت کو، اے اللہ تراویح کو، روزوں کو، راتوں کے جاگنے کو، اے اللہ جو کچھ کہ آپ کی توفیق سے ہو رہی ہے اللہ، ٹوٹی بھوٹی چیزیں ان کو قبول فرما لیجیے اللہ۔ ان میں جو کمیاں ہیں، کوتاہیاں، خامیاں ہیں، اے اللہ بے ادبیاں ہیں اللہ، ان کو معاف فرما دیجیے اللہ۔ سب کے حال پر رحم فرما دیجیے اللہ، کرم فرما دیجیے اللہ۔ اے اللہ، آئندہ جو دن باقی ہیں اللہ، ان کی پوری قدر دانی کی توفیق عطا فرمائیے اللہ۔ اے کریم آقا، اے اللہ آپ کے گھروں کو آباد فرما دیجیے اللہ، آباد فرما دیجیے، آباد فرما دیجیے اللہ۔ دینی اداروں کو کھول دیجیے اللہ، مسلمانوں کو سچا مسلمان بنا دیجیے اللہ، سچا بنا دیجیے اللہ، اچھا بنا دیجیے اللہ، پکا بنا دیجیے اللہ۔ ہدایت کی ہواؤں کو عام فرما دیجیے اللہ، دنیا سے کفر و شرک کا خاتمہ فرما دیجیے اللہ، بے دینی کو، بے حیائی کو ختم فرما دیجیے اللہ۔ اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائیے اللہ، سب کی پریشانیوں کو دور فرمائیے اللہ، سب کی پریشانیوں کو دور فرمائیے اللہ، سب کی ضرورتوں کو پوری فرمائیے اللہ۔ اے اللہ، آپ ہماری ضرورتوں کو ہم سے بہتر جانتے ہیں اللہ، ہماری پریشانی